आंधी एवं बारिश से 2 लोगों की हुई मौत, खंभे टूटे और सैकड़ों पेड़ भी गिरे। बदायूं में बुधवार देर रात तेज आंधी और बारिश से भारी नुकसान हुआ है। आंधी और बारिश के दौरान 2 किसानों की मौत हो गई, कई लोग घायल हुए हैं। आंधी के कारण बिजली के खंभे भी टूटकर गिर गए और सैकड़ों पेड़ भी गिरे हैं। जिले भर में बिजली व्यवस्था ठप हो गई है। सैकड़ों गांव अंधेरे में डूब गए हैं। बृहस्पतिवार सुबह जब लोग सोकर उठे तो आंधी से हुई तबाही देखकर दंग रह गए।